जानवरों के मजेदार कारनामे देखकर तुम्हारी हंसी नहीं रुकेगी। सबसे पहले इस बिल्ली को देखो जो इस मधुमक्खी को खिलौना समझकर पकड़ने जाती है। तभी ये क्या है? इसलिए कहता हूँ बेटा, हर चीज खेलने वाली नहीं होती, समझो। अरे अरे रुक, तू ही था ना जो उस दिन कह रहा था। अरे एलविन भाई, क्या ये कोई बोल सकता है क्या? अरे अरे मैं नहीं था, झूठ भी बोलता है, वो भी सामने से।